अरे बाप रे, इतना बड़ा कद्दू, चलो तोड़ लेता हूँ। हाँ ये काम तो हो गया, चलो अब मछली पकड़ के ले आता हूँ। अरे पापा पापा ये देखो मैंने मछली पकड़ लिया। ये भगवान, ये लड़की क्या करता है, मुझे भिखारी बना देगा। अरे पापा मैंने तो पहले ही बोला था चिंकी पागल हो चुका है। अरे लड़की ये मछली मेरे पापा का है। तेरे पापा मेरे पति है बेटा, इसलिए अपना मुंह बंद रख तो ही अच्छा होगा। चल बेटी, इन दोनों नमूनों के मुंह मत लगना। मम्मी आप कितने प्यारे हो। अरे मैं जाता हूँ, मुझे मुर्गी पकड़ना है। अरे वाह मम्मी ये देखो मैंने कितने सारे मुर्गी पकड़ा, आज तो मजा आ जाएगा। अरे बाप रे चिंकी ये क्या कर रही है, जल्दी से मुर्गी को छोड़िए, मुर्गी मेरे है। ये रहा